नमस्कार बंधु माने आपण मानक मो चैनल को स्वागत जनाऊँगी। आज आम गोटे नुआ स्टाइल रे बनैबा चिकेन ग्रेवी। सहज और सरल उपाय रे जल्दी जल्दी बनी जीवो। एई करीटी बैचलर आ बिगनर मानक पई बहुत इजी हबो आ बहुत कम समय मध्य बनी जीवो। चिकेन ग्रेवी प्रस्तुत करने पे आम कि नहीं जाइए कटा पियाज गोटे भृषंग पत्र किसी कटा टमाटो ए सबू पेस्ट बनवाई मसला पेस्ट बनवाई अदा रसुण पियाज ए लेंबूटा मैरिनेशन कला बेले आम पकाइबा। वर्तमान चिकेन ग्रेवी पई आम मसला पेस्ट बनवा से काटिक रखि अदा रसुण पियाज आ कटा टमाटो एक सब देकी भलसे ग्राइंडिंग करके गोटे फाइन पेस्ट बनवा। एबे आम चिकेन टी को मैरिनेट करदबा से मुझे स्वाद अनुसार किसी लुण अल्प हलदी गुंड काटिकी रखि पियाज भृषंग पत्र लेंबू को चिपुड़ी देवा भलसे आम ये हाफ लेमन नहीं अल्प सोरिष तेल एबे ग्राइंडिंग करी रखिथिबा पेस्ट को पकाई दबा। अल्प किसी लंका पाउडर पकईदबा एबे पकेबा चिकेन मसला एबे पकेबा धनिया पाउडर एबे हम काटिकी रखिथिबा आलू गुडी को भलसे ब्राउन कलर करी भाजी दबा। देखंतु आलू गुडी के एबे भलसे भाजी हो जाईची एकदम ब्राउन कलर हो जाईची। आपण माने जदी आलू पकेबा को चाहू नथिबे आपण चाहिले स्किप करि परिबे। या भितरे हम चिकेन टा भलसे मैरिनेट हो जाईची। एबे हमें कड़े रे डायरेक्ट चिकेन पकेबा। एबे हमें तरकारी रे गोटे भल कलर आसबा पई अल्प किछि चीनी ऐड करदबा। चीनी एबे मेल्ट हो जाईची हमें सेतिर ऐड करदबा किछि तेजपत्र। एबे मैरिनेट करी रखिथिबा चिकेन को डायरेक्ट ऐड करदबा। एबे हमें चिकेन को भलसे गोले दबा एवं ढांकी दबा। को भलसे गोलेला परे एबे हमें ढांकुनी देकी लो मीडियम फ्लेम रे रखी दबा। देखंतु चिकेन एबे कसी होई आसलानी। चिकेन रे आपण माने ध्यान रखिबे चिकेन कला बेले बिल्कुल भी पानी देबेनी ऑटोमेटिक ता भितरु पानी रिलीज हबो। देखंतु तेल सब मध्य अलग हबाक लगिलानी। एबे हमें भाजिकी रखिथिबा आलू गुडी को पकई दबा। मसलारू तेल अलगा हे आसला बेले आम अल्प समय कषि सारा पर पकेबा किछि कस्तूरी मेथी ऐड करदबा। तार बास्नाटा बहुत बढ़िया आसबो। देखंतु चिकेन केते सुंदर कलर आसी। देखंतु चिकेन केते सुंदर से कषि हो जाइछि तेल मध्य भलसे छाड़ी जाइछि। एबे आमे ग्रेवी पाई अल्प किछि पानी दे देबा। मु मझे टोटल पानी ऐड कर नथिली आपण माने ग्रेवी पाई अल्प पानी ऐड करी। देखंतु ग्रेवी पे आम अल्प किछि पानी दे देजु। आपण माने एबे आपको भलसे गोले की ढांकी देबे। देखंतु चिकेन ग्रेवी एबे पूरा रेडी हो जाइछि। एबे हमें गैस को ऑफ कर दबा। किछि गरम मसला ऐड कर दबा।
ଆଉ କିଛି କାଟିକି ରଖିଥିବା ଧନିଆ ପତ୍ର ମଧ୍ୟ ଆଡ଼୍ କରିଦେବା। ତାପରେ ଅଳ୍ପ ସମୟ ଢାଙ୍କିକି ଆମେ ରଖିଦେବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଚିକେନ୍ ଗ୍ରେଭିଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ପୁରାପୁରି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଚିକେନ୍ ଗ୍ରେଭି ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପୁରା ଆମେ ପ୍ଲେଟିଂ କରିଦେଇଛୁ। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ଗରମ ଭାତ ସହିତ, ରୁଟି ସହିତ, ଯେକୌଣସିଥିରେ ଖାଲି ପାଟିରେ ମଧ୍ୟ ଖାଇପାରିବେ, ଏତେ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗିବ। ଏହି ପ୍ରୋସେସ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଥରେ ନିଶ୍ଚୟ ବନାନ୍ତୁ। ଆଉ କେମିତି ଲାଗିଲା କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ନିଶ୍ଚୟ ଜଣାଇବେ। ଆଉ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଭୁଲିଯିବେନି।